कमल जी देखो बिल्कुल हुण जिहड़ी बैठकां दा दौर देखो लगातार जा रही है, इस संघर्ष नूं किवें अगे लैके जाणा है, संघर्ष नूं होर किवें तिखा करना हैगा, उस दे लई किहड़ी रणनीति हैगी, किस तरीके नाल घड़नी हैगी है, उस नूं इंप्लीमेंट किवें करना हैगा, बहुत सारियां चीज़ां हैगियां, बहुत वड्डी टास्क हैगी है, तो इस लई बड़ी वड्डी मशीनरी जिहड़ी इस दे लई आपां नूं लोड़ होएगी। अगर आपां किसानां दी गल करें जो उहनां दा कहना हैगा लगातार उहनां दा कहना है कि इंटरनेशनल प्रैशर जिहड़ा हैगा उह वी बाहरों चाहीदा, मुल्क चों वी प्रैशर चाहीदा, हर तरीके की रणनीति इत्थे अपनानी पेगी। तुहानू इनसाइड आउट इन्नू आपां कहिंदे आ, अंदर भी ते बाहर भी, अगर सरकार तुहाडी बेपरवाह हैगी है तुहाडे तों, उहनू लगता है कि शायद ये इत्थे बैठे बैठे थक जाणगे, अक जाणगे, टुट जाणगे ते नस जाणगे, ते उस चीज़ नू दूर करन दे लई तुहानू किते ना किते इक अपने आप नू इकट्ठा करना पेगा, जो किसानां ने करना शुरू कर दिता वड्डे पैमाने दे उप्पर। यूपी तों खबरां निकल के आ रही हैं कि उत्तर प्रदेश दे विच बीती रात दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के प्रधान ने मनजिंदर सिरसा वो भी पहुंचे सके शाहजहानपुर, शायद जिस जगह पर टोल नाके ते गए सके, उत्थे किसानों रोकिया होया सीगा, यूपी के किसान जिहड़े दिल्ली वल आ रहे सके उन्होंने जिहड़ा है उधरों निकालण दे लई उत्थे पहुंचे पर नहीं निकाल पाए, क्योंकि कितने ना कितने खबर ये आ रही कि यूपी के जिहड़े किसान ट्रालिया के उत्थों निकल के यूपी बॉर्डर पर पहुँचना चाहते हैं दिल्ली वाले, वड्डी गिनती दे विच जिहड़ी उत्थे फोर्स है पिंडां च लगा दित्ती गई है, बैरीकेडिंग कर दित्ती गई है कि किसान जिहड़े ने अपने पिंडां तों ही बाहर ना निकल पाण, नैशनल हाईवे ते चढ़न दी गल तां बहुत दूर दी है। सो इस तरीके दा प्रैशर भी बनाया जा रहा है, ते किसान जिहड़े ने लगातार हुण उसनूं उस व्यवंतबंदी नूं किवें तोड़ना उस दे उप्पर भी कम कर रहे हैगे। दूजे पासे इंटरनैशनल प्रैशर तुसीं गल कीती UNO तक किवें पहुँच करनी हैगी है, खास तौर पर जिहड़ा हुण इस वेले दा मुद्दा हैगा है कि 26 जनवरी आ रही है, गणतंत्र दिहाड़ा आ रहा है, उस दिहाड़े ते इस वार यूके दे प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन जिहड़े ने वो इनवाइटेड ने एज अ गेस्ट टू द कंट्री। हुण अगर एक ਤੁਹਾਡਾ ਗੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਵੈਂਟ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਮਨਾ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਨਮੋਸ਼ੀ ਦੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਿੰਗਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ, ਭਾਰਤੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਇਤਫਾਕ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨਾਲ ਸੁਹਿਰਦ ਨੇ, ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਉੱਥੇ ਦੇ MPs ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤਨਮਨਜੀਤ ਢੇਸੀ ਹੋਣ, ਕਈ ਸਾਰੇ MPs ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ 'ਚ ਨੇ, ਈਮੇਲਸ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਦੇ MPs ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਜਾਣੂ ਕਰਾਉਣ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸਰਕਾਰ ਕਿਵੇਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਬੋਰਿਸ ਜੌਨਸਨ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵਾਈਟ ਹੈ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ। ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤਨਮਨਜੀਤ ਢੇਸੀ ਨੇ ਇਹ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਇੰਡੀਅਨ ਫਾਰਮਰਸ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਬੜਾ ਗੋਲ ਗੋਲ ਜਿਹਾ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੋਰਿਸ ਜੌਨਸਨ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੱਥੇ ਡਿਪਲੋਮੈਸੀ ਵਰਕਸ, ਇੱਥੇ ਡਿਪਲੋਮੈਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਹੈੱਡ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਪਰ ਬੋਰਿਸ ਜੌਨਸਨ ਨੇ UK ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਘੱਟ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟੇਰੀਅਨ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੱਖਰੇ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੱਖਰਾ, ਚਲੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਆਪਣਾ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਇੰਟਰਨਲ ਮੈਟਰ ਆ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਆ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਕਰੋ। ਪਰ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਹਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਔਰ ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣਾ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਆ ਉਹ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਲੋਕਲ ਬੈਠੇ ਆ ਲੋਕ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕ੍ਰੀਏਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਪਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੈਸਟ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਚਾਹੇ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਤਿਆਰ ਕਰਨ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਪੀਸਫੁਲੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧਰਨੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪਟੀਸ਼ਨਸ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆ ਬਾਕੀ ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬਿਲਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਬਾਕੀ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਮੁਖੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਇਕੱਲੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਅਗਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਪਿਆ,
पर जे हुण 20 25 50 100 कंट्रियां दे मुखी इन्हां नूं लैटरां भेजणगे जां इन्हां नूं फैक्सां भेजणगे जां इन्हां दे नाल गलबात करनगे कि की हो रिहा तुहाडी कंट्री दे विच कादे 3 महीने तों जां 4 महीने जिन्ना टाइम हो गया जिहड़े तुहाडे अन्नदाता ने उह किसान ने जिहड़े उह सड़कां दे उत्ते रुल रहे ने सो इहदा जवाब दिओ तां डेफिनेटली इहनां दे उत्ते जिहड़ा इफेक्ट आ उस चीज़ दा ज़्यादा पऊगा क्योंकि लोकल तो इन्हों पता रोज यही कुछ करते हैं और इन्हों इस चीज़ को लाइटली लै रहे हैं पर उस चीज़ को जो प्रैशर बनाने के लिए ये गल्लां बातें करनी पैणगियां। मैं कल रेडियो प्रोग्राम से भी गल करता सी जाना कोई माड़ा नहीं साढ़े इतों जत्थे ने कट्ठे हो के इत्थे आ रहे हैं इंडिया दे विच काफ़ी लोग तो वह कहें जी असं उत्थे जाके जाना उत्थे जाके स्टेज के मूहरे जाके असी कट्ठे होना और उत्थे चलो अपनी जिहड़ी गल्लबात आ वह भी शेयर करनगे चलो जाते ने बहुत वधिया गल आ पर एक्चुअली दे यह है कि उत्थे तां लखां लोग पहलां भी बैठे ने मेन तो यह आ कि भी असल दे विच तुसीं प्रैशर क्रिएट किवें करना यूनिटी तुसीं किवें क्रिएट करनी है हुण जिहड़ियां बाहरलियां कंट्रियां दे विच लोग बैठे ने चाहे वह रेडियो टीवी चलाउंदे ने बहुत ने हुण साडे घट्टो घट्ट इत्थे 40-50 रेडियो टीवीज़ ने जिहड़े चलदे आ जी जिहड़े पंजाबी दे चैनल्स ने मैं सिर्फ साडे इत्थे टोरोंटो की गल करदा हाँ ना अपने ब्रैम्पटन दे विच सो नाल दी नाल इदां ही सरी दे विच आ उत्थे भी 25-30-40 होणे ने हुण 80-90 या 100 अगर मीडिया कार ने एक बहुत वड्डी गल हो जांदी है जी बिल्कुल अगर वो सारे यूनिटी दे विच काम करदे आ ते उहनां दे नाल बाकी लोग ने अगर वो कट्ठे हो गए किसी ना किसी तरीके दे नाल मेमोरेंडम तैयार करते हैं या प्रैशर चलो साढ़े कैनेडा दे वल्लों तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही अपने सामने ही आ कि प्रधानमंत्री साहब जस्टिन ट्रूडो साहब हमेशा ही फार्मर्स दे नाल भी खड़े ने पंजाबियों दे नाल भी खड़े ने अपने बयान भी दिंदे ने पर सेम चीज़ बाकी कंट्रियां दे विच भी होनी चाहिए आ और सारियां नूं इकट्ठे होकर एकजुट होकर जिहड़ा ग्लोबली प्रैशर आ वर्ल्डवाइड प्रैशर आ वह इन्हां दे उत्ते बनाउणा जरूरी है बिल्कुल जरूरी है ये जो प्रैशर बन पाएगा तो ही जो किसानों जड़ा है सीरीयसली सुनने देखो गल सुन की हैगी है कि उन्होंने चंगी तरह सुन के उन्होंने जो मुद्दा उसको समझने की गल बेसिकली जे तुम किसान समझोगे कि ज़्यादातर किसान जड़े ने भावें वह साउथ के ने नॉर्थ ईस्ट के ने वैसट के ने सेंटर के ने मध्य प्रदेश के ने कि इतों तो आवाज़ा बिल्कुल नहीं निकलिया या निकल नहीं दिखाई जा रही या अगर निकल दी तो दिखाई नहीं जा रही नहीं दिखा दी जा रही दैट्स आर डिफरेंट थिंग पर गल इतें यह हो रही है कि जेडे तुहाडे दर ते बैठे तुहाडे बूहे ते बैठे पर उन्होंने तो तुम सुहिरद होकर सुनो सुन के उन्हों का नबेड़ा करो तो उन्होंने ठंडा के दिनों के ना उत्थे बिठाओ तो उन्होंने उन्होंने घर भेजो वड्डी प्राथमिकता प्रायोरिटी तो यही होनी चाहिए सी जिहड़ी कि अजे तक नहीं दिखाई दी उन्होंने कितने कितने ये लग रहा है कि वो अपने आप ही वो बैठे रहन अपना उन्होंने सार लता टेंट बना लिया ट्रालियां बना लिया घर बना लिया अपने आप ही रही जा रहे अपना गुजारा करी जाते कोई दिक्कत नहीं कोई फर्क नहीं पैंदा साडा काम चल रहा इधरों उधरों जड़ियां सड़कां खोल के काम चली जांदा ट्रैफिक चली जा रहा